ये देखिए भाई, संजय दत्त के जैसे एंट्री मारे हैं ये भाई। उल्लास भाई, चिकन लेग पीस अकेले अकेले खा रहे हैं बाबा को छोड़ के। अरे ठोक दूंगा मैं। बाबा ये क्या कर रहे हो आप? अकेले अकेले यार, अपन को याद भी नहीं किया है। बाबा ये थाली जानते हो कितने का है? बाबा आपका 50 तोला निकल जाएगा इसमें से। बस 50 तोला चले जाएगा मेरा। अपन लेना ये और ये थाली अपन को मांगता है। ये 50 तोला तुम्हारा हुआ, ठीक है? 50 तोला मेरा हो गया, ये थाली आपका हो गया। लेके जाओ ना। लेके जाओ। अरे बाबा लेके जाओ। हाँ। बाबा रुको। हाँ 50 तोला दिया है आपने, इसको भी लेके चलो। इसको भी लेके चले। इसको भी अरे चलो, अमरावती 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 लेके जाएंगे। चलो।